अस्सलामुअलैकुम। वहाँ के नौजवान जहाँ से तुफान आपसे मुखातिब हैं। अपने अपने की जानब से और एयर की जानब से आप एयर की परवाज 121 कराची से इस्लामाबाद के लिए खुश आमदीद कहता हूँ। So it's a turbulent flight. MashaAllah, it's a lavish breakfast. अच्छा पराठा लग रहा है। Real flowers हैं ये, और head and face and body wash. Washroom is nice. Bye bye Karachi. Reached Islamabad. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन एंड वेलकम बैक टू ग्रिप ऑन रोड ट्रिप। इस वक्त कराची एयरपोर्ट पर हूँ और सुबह के 7 बजे की फ़्लाइट से इस्लामाबाद जा रहा हूँ। ये फ़्लाइट है एयर सियाल पर और ये मेरा इस पर पहला एक्सपीरियंस भी होगा और रिव्यू वीडियो भी मैं आपके लिए बना रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले मैंने फ्लाई जिना पर जो वीडियो बनाई थी कराची कोयटा सेक्टर पर, उसको पसंद करने का बहुत शुक्रिया। बोर्डिंग कार्ड मिल चुका है और थोड़ी देर में बोर्डिंग शुरू हो जाएगी, तो मेरे साथ रहिए एंड एंजॉय द वीडियो। अच्छा जी, बोर्डिंग शुरू हो गई है। दुआए सफ़र सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़रलना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। पाक है वो ज़ात जिसने हमारे लिए सवारी को मुसफ़्फ़र कर लिया, वरना हम इसे काबू में लाने की ताकत ना रखते थे। बेशक एक रोज़ अपने रब की तरफ पलटना है। खवातीन और हज़रात, एयर सियाल कैप्टन अर्शद महमूद और उनके अमले की जानिब से आपको परवाज़ नंबर TS121 जो कि इस्लामाबाद रवानगी के लिए तैयारी पर खुशामदीद कहते हैं। हम 35,000 फीट की बुलंदी पर परवाज़ करते हुए इंशाल्लाह 1 घंटे 35 मिनट में इस्लामाबाद पहुँच जाएंगे। We shall be flying an altitude of 35,000 feet and inshallah we'll reach Islamabad in 1 hour 35 minutes. Please place your bag under the seat in front of you or in the overhead compartments. Fasten your seat belts, stretch your seat belts, push your armrests down and secure your wheel tables. PA अनाउंसमेंट जो क्रू की तरफ से की गई वो अच्छी थी, नॉट बैड। प्रोफेशनलिज्म भी था और एक्सेंट भी ठीक था। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी हो जो फ्लाई जिना का रिव्यू था, तो उसमें मैंने ये चीज़ पॉइंट आउट की थी कि उनका जो क्रू है वो अभी कंपैरेटिवली नया है, शायद इसकी वजह से उनकी PA अनाउंसमेंट में वो प्रोफेशनलिज्म नहीं थी। तो एयर सियाल क्रू इज बेटर देन फ्लाई जिना इन दिस रिगार्ड। हम टैक्सी करते हुए रनवे तक जा रहे हैं। हमसे आगे PIA है जो PK300, ये इस्लामाबाद जा रही है, हमसे पहले टेक ऑफ करेगा। Have it proceeds for takeoff. PIA Airbus A320, sorry. I think this is runway 25L. Yes, 25L. Brakes released and we are starting our takeoff roll. Here we go. आज कराची में सुबह ओवरकास्ट है, बादल है काफ़ी, लेकिन अभी हम बादलों से ऊपर ही चले जाएंगे। We'll soon see a clear blue sky. ब्रेकफास्ट सर्व हो गया है। इसमें है आलू अचारी, चिकन भुना कीमा और पराठा। इसमें है हर्ब ऑमलेट,
Napolitan sausage and potato croquette. Not bad. कीमा, potato का सालन और पराठा. ये है जी योगर्ट. मैंगो फ्लेवर. और ये है जनाब पेस्ट्री या केक पीस एंड जूस मिला है पीच. ओवरऑल माशाल्लाह it's a lavish breakfast. आइए मैं तो ऐसा नहीं मिलता. This looks nice and अब खा के बताता हूँ आप लोगों को कि टेस्ट में कैसा है. अच्छा जी ये है जनाब पराठा जो पैक हुआ था उसको खोला. ये पराठे का साइज़ है और सॉफ्ट है. अच्छा पराठा लग रहा है. अच्छा जी ये देखिए बादलों से ऊपर आने के बाद क्लियर ब्लू स्काई और चमकीली धूप और नीचे जो है वो बादल. अभी तक तो पाकिस्तान में कराची से लेकर यहाँ तक जहाँ भी हम पहुँचे हैं बादल ही है. इट्स अ क्लाउडी डे इन पाकिस्तान बट वी आर अबव द क्लाउड्स एंड एंजॉयिंग द सनशाइन. थोड़ी टर्बुलेंस भी है आज. राइट ये अनाउंसमेंट हो रही है कि मौसम की खराबी की वजह से टर्बुलेंस है. तो पैसेंजर्स को एडवाइस कर रहे हैं कि अपनी सीट्स पर बैठ जाए और बेल्ट बांध लें सीट बेल्ट. सो इट्स अ टर्बुलेंट फ्लाइट. ये मैंगो फ्रूट योगर्ट और ये चाय आ गई. अच्छा बाय द वे ये जो था ना केक, it was not a cake, it was a delicious pudding. My God, it was wonderful, very nice. मुझे तो सबसे ज़्यादा पुडिंग पसंद आई जो मैं खा लिया. अस्सलामुअलैकुम. वहाँ के नौजवान जहाँ से तुफान आपसे मुखातिब अपने अपने की जानब से और एयर की जानब से आपको एयर की परवाज़ 121 कराची से इस्लामाबाद के लिए खुश आमदीद कहता हूँ. आज मेरे साथ मेरे मावन पायलट ने नवानदोदी और कैबिन में मरियम जो आपकी देखभाल में मसरूफ होगी अपने हमले के साथ. और उम्मीद करता हूँ कि आपका सफर हमारे साथ खुशगवार गुजरेगा और आप एयर सियाल के मेहमान नवाजी से लुत्फ़अंदोज़ होंगे. इस वक्त हम 35,000 फुट की बुलंदी पर प्रवास कर रहे हैं और हमारी ज़मीनी रफ्तार जो है वो तकरीबन 800 किलोमीटर फी घंटा है. इस रफ्तार के मुताबिक इंशाल्लाह हम इस्लामाबाद के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पे सुबह के 8:45 में पहुँचेंगे. रास्ते का मौसम आलूद है और इस्लामाबाद में हल्के बादल हैं. मेरी आपसे तमाम से जब भी आप नशिस्त पे बैठे हैं फर्स्ट बंद रखेंगे और मुतवक्किल तौर पर प्रवास नाहमवार हो सकती है. कराची से रवानगी के बाद हम लोग सफर के ऊपर से गुजरे. फिर नवाबशाह सफर और खुशी में हम लोग इंशाल्लाह मेरा खान के ऊपर से गुजरेंगे और फिर मियाँ वाली से इंशाल्लाह हम इस्लामाबाद के लिए उतरना शुरू करेंगे. मैं आपका शुक्रिया करता हूँ कि आपने सफर के लिए एयर सियाल का इंतखाब किया हूँ और उम्मीद करता हूँ आइंदा भी आप एयर सियाल से सफर करेंगे. आपकी तवज्जो पर शुक्रिया. अच्छा जी ओवरऑल नाश्ता तो बहुत उम्दा था. ऑमलेट भी अच्छा था, कीमा भी अच्छा था, पराठा बहुत वेरी गुड, सॉसेज एंड पोटैटो क्रॉकेट. तो मेरा ख्याल है कि ये वैसे आपके जो इस वक्त सबसे प्लस पॉइंट है वो कन्वीनियंस है. इट्स वंडरफुल ब्रेकफास्ट, वंडरफुल मील. वैरायटी भी थी, टेस्ट भी अच्छा था, सर्विंग भी अच्छी थी और सर्विस भी अच्छी. रिव्यू का ये फूड पार्ट जो है वो पास हो गया. I would give good marks to Air Sial for the meal service. ये जनाब Air Sial से इंस्ट्रक्शंस हैं. हम इस वक्त जहाज़ जो है वो Airbus A320-200 ये इसका
हिफाजती हिदायत हैं। इसके अलावा इसमें ये भी एयर सियाल का वो है, वार्मिंग पैक है। किसी की तबीयत ख़राब होने लगे या नए महसूस हो, उल्टी आए या वॉमिट हो, तो ये बैग इसी जहाज़ की कंडीशन अच्छी है, नॉट बैड। लेग रूम जो है वो ठीक है, नॉट नॉट एज गुड एज फ्लाइजना की जहाज़ों में लेग रूम भी बहुत है और उनकी सीट की जो विड्थ है वो भी बहुत ज़्यादा है। वो 32 इंचेस बताते हैं। ये मुझे कम लग रही है, प्लस बैठने में भी ये जो मेरे साथ बैठे हैं, हमारे खाना खाने के दौरान हम दोनों को इनकन्वीनियंस हो रही है। तो ओवरऑल जहाज़ जो है वो अच्छी कंडीशन में है। मैं कोशिश करता हूँ कि ये रश ख़त्म हो तो वॉशरूम का भी आपको करा दिया। somewhere over dinner restaurant या dinner यहाँ क्रॉस कर लिया होगा। रियल फ्लावर्स हैं ये। अच्छा, वेरी गुड। तो ये जनाब जहाज़ की लेवटरी है, छोटा सा सिंक है। जैसे यहाँ ये चीज़ें हैं, पेपर भी मौजूद है, नैपकिन, ये हैंड वॉश है और हैंड एंड फेस एंड बॉडी वॉश, टॉयलेट पेपर भी हैं और होपफुली ये भी साफ है। ये पसंद आया, वेरी नाइस। सो आई गेस washroom is nice. Approaching Islamabad. Cabin crew seats for landing. Oh, wow. Green fields. बहुत ही खूबसूरत मंजर, वेरी नाइस। Just now. ख़वातीन हज़रात, हम आपको इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस्लामाबाद आमद पर खुशामदीद कहते हैं, जहाँ पे बाका दर्जे हरारत 20 दर्जे सेल्सियस है। मकामी वक्त सुबह के 8:40 हुए हैं। Ladies and gentlemen, we would like to welcome you at Islamabad International Airport, Islamabad. The local time here is 40 minutes past 8 a.m. and the outside temperature here is 20 degrees. Okay, so we have reached Islamabad. Thank you. अच्छा जी, तो इट वॉज अ गुड फ्लाइट और ये इस्लामाबाद का डोमेस्टिक अराइवल एरिया है। नाजरीन, ये व्लॉग यहाँ एंड होगा। कराची से एयर सियाल पे सफ़र शुरू किया था रिव्यू के लिए और बखैर आफियत इस्लामाबाद पहुँच गया। इसके बाद अगली वीडियो में किसी नई जगह और किसी नए व्लॉग के साथ मुलाकात होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कंसिडर सब्सक्राइबिंग। थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे सेफ, स्टे ब्लेस्ड। खुदा हाफिज़।